أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة صلوات بحضرت محمد معزز قابل قدر واجب الاحترام سامعین عزیز سرکار کائنات کی ایک بہت ہی مشہور ترین حدیث جسے سرنامہ کلام کے طور پر گزشتہ یعنی کل ہونے والی مجلس میں موضوع کے طور پر پیش کرنے کی سعادت حاصل کی گئی اور اسی سلسلے کی یہ دوسری نشست حسین کشتی نجات کے عنوان سے آپ حضرات کی خدمت میں حاضر حضور پاک کا یہ بیان کہ میرا حسین روشن چراغ ہدایت ہے اور کشتی نجات ہے اس سلسلے میں آپ کی پاکیزہ سماعتوں میں کل کے بیان کا سلسلہ اور تسلسل یقینی طور پر کچھ نہ کچھ ضرور محفوظ ہوگا کہ میں نے امام حسین علیہ السلام کی وہ خصوصیتیں جو اللہ نے ان کو الگ سے عطا کی ہے وہ بتانے کی کوشش کی اور یہ زمانہ جس دن عظمت حسین کو جان لے گا اس دن پوری دنیا بے راہ روی سے الگ ہو کر دامن حسین کے گرد طواف کرے گی اور میں سمجھتا ہوں کہ شاعر کا وہ شعر شاید اس دن سچا ثابت ہوگا کہ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین ماشاءاللہ اس لیے کہ حسین وہ نبض انسانی کا دھڑکتا ہوا ایک روشن قلب ہے کہ جس کے بغیر انسانیت شرافت کے ساتھ کسی مذہبی راہ پر چل ہی نہیں سکتی جب تک اس کے پیش نظر کوئی ایسا رہبر نہ ہو جیسا حسین حسین تاریخ کی اس صفائی کا نام ہے حسین تاریخ کے اس وضاحت کا نام ہے حسین اسلام کے اس محافظ کا نام ہے حسین سچائی کے اس رہبر کا نام ہے حسین ظلم کے اس قاتل کا نام ہے کہ جو ظالم کے گھر میں آ کے اس کی خرمنوں کو ایسا اجاڑے کہ نسل ظلم تو باقی رہے مگر ظلم کرنے کے سلیقے بدل جائیں اس لیے کہ کوئی مظلوم ایسا طاقتور ہے کیوں میرے سرکار ہوتا یہ ہے کہ انسان جب ابتدائی قدم اٹھاتا ہے تو اس کی سمجھ میں بات نہیں آتی کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور کہاں سے کہاں جا رہے ہیں لیکن جب اس کی حقیقت پر ایک روشنی ڈال دی جائے تب سمجھ میں آتا ہے اچھا یہ تھا سامنے کی چیز بالکل کچھ نظر نہیں آ رہا تھا مثلا کسی شاعر کا کوئی شعر آپ لے لیں جو زبان زد عوام ہو جائے اس کی خاصا کیفیت ادیب جو علماء ادب ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ شاعر کے اچھے کلام کی دریافت یہ ہے کہ ہر ایک مسکرا کے سوچے کے بعد اتنی اچھی کہی کہ میں بھی کہہ سکتا ہوں لیکن جب کہنے بیٹھے تو کہہ نہ پائے یہ اس کے شعر کی ایک بہترین تعریف کی جاتی ہے وہ اچھا شعر جیسے مثلا یہ علامہ سر محمد اقبال جو اردو زبان کے بلکہ فارسی میں بھی ان کے کلام ہیں مگر اردو زبان کو ایک معیار عطا کیا ہے اقبال نے اور اس کا ایک شعر ہے جو کربلا کے حوالے سے کہتا ہے کہ بیاں سر شہادت کی اگر تفسیر ہو جائے
मुसलमानों का किबला रोजा शब्बीर है। और ये कैफियत है, एक कैफियत पर पूरी हुसैनियत को समेट दिया शायर ने, मगर जब कहने बैठे तो फिर पता चले कि बहुत मुश्किल काम है। वैसे ही मेरे सरकार, मजलूमियत की एक ताकत को हुसैन ने दरियाफ्त करके दुनिया वाले के हवाले कर दिया। कल तक जुल्म का राज था, ताकतवर ही ताकत के बलबूते पर राज करता था और वही इख्तदार, वही हुकूमत, अनाने जमाना उसी के हाथ में होता था। जमाना यही समझता था कि साहिब इख्तदार ही सब कुछ है, वो जुल्म करें तो उनका जुल्म भी सह लेना हमारे लिए सवाब है, वो अगर बुराइयां भी करें तो उनकी बुराइयों के खिलाफ हम नहीं बोल सकते, अल्लाह जो चाहेगा करेगा और हम कुछ नहीं कर सकते। चुनांचे अब दीन में जो फतवा दिया जाने लगा बादे रसूल, उसने इतने खतरनाक रुख अख्तियार कर लिए कि अब वो जातियात से इस्लामियात पर आ गए। जरा सा दो मिनट आप दीजिए, मैं मजलिस शुरू कर रहा हूं। ये तवहीद मजलिस है, वो दुनिया से और माफिया से अलग होकर जरा दुनियात में आ गए और वो दीन में फतवा देने लगे। अच्छा, जो दीन में फतवा देने लगे तो उनका फतवा जो है वो दीन से कोई ताल्लुक नहीं रखता था, वो असल में उस मकाम पर आ गए थे जिस मकाम को मकाम रिसालत कहते हैं। तो उन्होंने देखा कि रसूल तो हम बन नहीं सकते, तो अपने लेवल पर रसूल को ले आए, लिहाजा भूल जाने वाला रसूल। और कभी कभी जब हुजूर घर में होते थे तो आम आदमी होते थे और अब वो ऐसी बातें शरीयत में करने लगा। अपनी अय्याशाना रविश को इस्लाम का जामा पहनाने के लिए वो क्या करता, उसने कहा नहीं, हमारे पास इख्तदार है, हमारे पास मौर्रखीन है, हमारे पास साहिबान कलम है, उनसे पहले लिखवाओ कि 6 बरस की लड़की से रसूल की शादी हुई थी, ताकि जब हम आगे कदम बढ़ाएं तो फिर सीरत रसूल के खिलाफ ना हो। असल जुल्म का एक मकसद ये था। उन्होंने कहा कि ठीक है, अब उसके बाद क्या होगा। कहने लगे हज जो तुम करते हो उसमें ये रुकन जो है वो हम इसको अलग करते हैं। तो लोगों ने कहा कि आप हाकिम हैं लेकिन रसूलुल्लाह तवाफुल निसा किया करते थे। उन्होंने कहा मैं कब कह रहा हूँ कि नहीं किया करते थे, करते थे, मैं इसको हराम करार दे रहा हूँ। अब जब जसारत इतना आगे बढ़ी, जरा 2 कदम आप हमारे साथ आप आगे चलिए। और वो उसके बाद आए और उन्होंने कहा कि सिलसिला ऐसा है कि दौलत अपने खानदान वालों में बांटी जाए, पहले घर के पहले जमाना। तो लीजिए साहब, वो बात खत्म हो गई। अब उसके बाद बसरा लश्कर को कूच करना था और मैदान सिफीन का माहौल था, तो उसमें ये हुआ कि बेहतर ये है कि सटरडे को काफिला जंगी पैमाने पर चले, इसलिए कि आज वेडनेसडे है और एक दिन तो गए थे बीच में, फिर जुमा पढ़ लेंगे तो चलेंगे, फिर मुसाफरत में कहाँ जुमा पढ़ेंगे। तो उन्होंने कहा इतनी सी कोई बात है कि 2 दिन जुमा पढ़ने के लिए हम टाइम वेस्ट करें, तुम आ जाओ हम ही जुमा पढ़ा देते हैं। तो बुध के दिन नमाज जुमा हो गई बड़े इत्मीनान से और लोगों ने पढ़ लिया। अब जरा देखिए सलीके यहां से यहां तक आ गए। अब उसके बाद बात आते आते दीन इस्लाम की पूरी जिम्मेदारी यजीद नाम के एक शख्स पर आ गई। अब वही दीन है, वही मोहम्मद का जानशीन है, वही खलीफतुल्लाह है, वही खलीफतुल रसूल है, वही मुसलमानों का रहबर है और वही दीन में फतवे भी दे रहा है। जरा कंडीशन देखिए, मैं हुसैन तक आ रहा हूं, उनकी हिकमत समझाऊंगा आपको आज की मजलिस में। हालांकि आज मुझे 10 मिनट कुछ ज्यादा चाहिए था, मगर कुछ 5 मिनट देर में मेंबर मिला, मगर बहरहाल कोशिश ये की जाएगी कि टाइम को वो लिमिट के अंदर रहूं। एक सलावात पढ़ते मोहम्मद नहीं, ये छुट्टी तो आपने कह के हमारा दिल जरूर बढ़ा दिया, मगर पीछे वाले इस पर राजी होते तो वो जरूर सलावात पढ़ते। एक मंजिल है जिससे आप हजरात को रूशनास करा रहा हूं, बच्चे तारीख समझें। गांव में, देहातों में ये खबर लग गई कि यजीद तौहीद नमाज करता है और अलल एलान तारिकुस सलात है। एक बात तो आप भी समझ लें कि नमाज वो मोहतम विशान इबादत है कि जिसके बगैर आप किस हद तक मौलाई हो जाए। अगर आप बेनमाजी हैं तो मौला पहले कबूल करने को तैयार नहीं। आप समझ रहे हैं ना। अब जाए कि यजीद जो जानशीन मोहम्मदी का दावा कर रहा था, अब वो उसकी पोजीशन ये है कि वो नमाज के सिलसिले से मजाक उड़ा रहा है। तो कुछ लोग बेचारे क्लेरिफिकेशन के लिए दरबार में आ गए और उन्होंने कहा कि भाई
हमने सुना है कि खलीफा नमाज नहीं पढ़ते, तो हम दरियाफ्त करने आए हैं कि ऐसा क्या हो सकता है मुमकिन कि जो मस्जिद रिसालत पर हो और तारिकुस्सलात हो। तो इससे पहले कि यजीद जवाब देता, दरबारी उलमा उन्होंने कहा कि तूने इतनी बड़ी जसारत कैसे की कि तू खलीफा से कह के खिलाफ कुरान अमल करे। तो बेचारा बद्दू घबरा के कह रहा है कि मैं खलीफा से खिलाफ कुरान अमल को कह रहा हूं, मैं तो पूछने आया हूं कि नमाज ये क्यों नहीं पढ़ते। तो उसने कहा बड़ा तू जाहिल मालूम होता, क्या तूने कुरान नहीं पढ़ा? कहले कुरान पढ़ा। कहा कुरान पे अमल करना वाजिब है कि नहीं? कहा वो तो वाजिब है। तो कहा जब कुरान में जो हुक्म है उस पर अमल करना वाजिब है, तो कुरान ही ने इनको मना किया है नमाज पढ़ने के लिए। तो कुरान ने जब पाबंदी लगा दी तो कौन बीच में आने वाला तू? तो उसने अपनी पूरी मेमोरी में जितनी याद थी आयतें उसको रिवर्स याद किया उसने। तो उसने कहा कि हमारे हाफ़िज़े में तो कोई आयत अभी तक ऐसी ना आई कि जिसमें कोई खलीफा नमाज से एग्जिम्प्ट हो और नमाज ना पढ़े वो, और वो उसरा आयत आप ही पढ़ के बता दीजिए। तो दरबारी उलमा बोले कि तू इतना बड़ा जाहिल है कि तू नहीं जानता कि कुरान ने इनको मना किया, तो खिलाफ कुरान क्या करे, कैसे नमाज पढ़ाइए? क्या मतलब? कहले क्या तूने वो आयत नहीं पढ़ी, ला तक़रबुस सलात अंतुम सुकारा, कि हालत नमाज हालत नशा में अगर हो तो करीब नमाज ना जाओ। कहा वो तो आयत पढ़ी है। तो कहा बताइए कैसे पढ़े, हर वक्त शराब में रहते? उसकी समझ में मुझे नुकता आ गया। उसने कहा कि हाँ बात सही है, जब नशा में होते हैं तो कैसे जाए, जब कुरानी ने रिस्ट्रिक्शन लगा दिया है, कुरानी ने पाबंदी लगा दी है, तो मजबूर है कुरान से। अब दीन का जब इंटरप्रेशन जमाने में ऐसा आने लगा तो समझिए कि हुसैन ने वो क्या कारनामा दिया कि पूरा इस्लाम मुहम्मदी यजीदी माहौल में आके अपने मतलब को ही दीन बना लिया जाता। वो तो हुसैन की हिकमत अमली थी कि इतने बड़े जालिम से टक्कर लेके घराने को तो लुटा दिया, मकसद मोहम्मद को बचा लिया। तो देखिए जर्रात की हकीकत है, नहीं मालूम क्या हकीकत है उसकी, किसी को नहीं मालूम। एक साइंसदान ने उस पर एटम तलाश लिया, पढ़े लिखे हजरात मेरे सामने हैं, और उसके बाद अब जमाने को पता चला अच्छा जर्रात जिसकी हकीकत नहीं उसमें एटम भी है, मगर उसके पास टाइम कम था, उसने खाली ये दरियाफ्त कर ली कि इसमें वो एटम के अज्जा हैं। दूसरे साइंसदान ने उस रिसर्च को जरा आगे बढ़ा दिया, उससे एटम बम बना लिया जो जमाने का सबसे खतरनाक असलहा है। बिल्कुल मेरे सरकार, तारीख इंसानियत में सन 61 तक जालिम ताकतवर माना जाता था, हाकिम ताकतवर माना जाता था, साहिब इख्तदार सब कुछ माना जाता था। वो कायनात आलम आदम का पहला साइंसदान है हुसैन जिसने मजलूमियत की ताकत दरियाफ्त की। जुमले सुनिएगा, पहला साइंसदान है हुसैन जिसने मजलूमियत की ताकत दरियाफ्त की, हुसैन के पास टाइम कम था। दूसरी साइंसदान है ज़ैनब के इस पर रिसर्च करके इस जुल्म के टक्कर के बाद मजलूमियत की ताकत को तरतीब देकर आजादारी की शक्ल देकर इसको असलहा आइटम बना दिया। बाजरा गिरा बारे खातिर तो नहीं हो गई कि आजादारी इबादत थी, मौलाना असलहा कह रहे हैं, ये समझाने के लिए कह रहा हूं। और वैसे अगर कहिए तो मैं समझा भी दूं कि असलहा है। असलहा आर्म्स क्या कहते हैं उसको, पिस्टल, गोली चलेगी लगेगी तब तकलीफ होगी, यह है असलहा। लेकिन ये आजादारी इतना खतरनाक असलहा है कि मातम करते हो आप अपने कलेजे पर, चोट लगती है वहाबियत के कलेजे। अब इससे बड़ी ताकत है उनका बताऊं आजादारी की, सलावात पढ़ना मोहम्मद अल्लाह, सही है? दूध और पानी की तरह आपके सामने बिल्कुल वो, जैसे आप कहें कि मैं तस्वीर देख के आया वैसे तस्वीर दिखाऊं आपको, मगर जरा इससे पहले ऊंची आवाज में सलावात पढ़ दे मोहम्मद अल्लाह अपने मोहतरम सामईन को जरा तारीखी दौर में भी ले जाना चाह रहा हूं, इसलिए कि जरा तारीख से भी दिलचस्पी होनी चाहिए। करबला सन 61 में अचानक एक रूनुमा होने वाला वाकया, बयाबान, रेगिस्तान, शहर सिटी से बहुत दूर सहरा में एक वाकया हुआ जिसकी डिटेल्स पूरी दुनिया में कमोबेश हर मजहब व मिल्लत को मालूम है। इतने बड़े बच्चे से आप पलट के पूछिए कि हुसैन का कातिल कौन, तो बेदरेग यजीद का नाम लेगा। शमशीर किसने चलाई,
उस शिविर का नाम ले लो। इसी मजमे से पलट के पूछे जहरा का कातिल कौन, तो वो उलझ जाए। इसी मजमे से पूछिए हसन का कातिल कौन, तो वो एक औरत का नाम लेगा। अली का कातिल कौन, तो वो एक बदनसीब उसका नाम लिया जाए। जहन से बड़े बड़े वाकयात ओझल हो गए। अच्छा, और अब यहां क्या आलम है कि मैं इस मजमे से एक सवाल कर रहा हूं, इसी के बाद मजलिस कि करबला के मैदान में एक शहीद है कासिम इब्ने हसन। अब बाकी कौन से, वो जो मैदान कारजार में आए थे तो उनके कुर्ते का कलर क्या था, आप में से किसी को मालूम है? ग्रीन, सुन लिया आपने, सब्ज। अब सर आप मुझे इस बात का जवाब दीजिए कि सहरा सन 61 जंगल बयाबान गिजार रेगिस्तान, उसमें एक वाकया हुआ और उसके इतने डिटेल्स आवाम को मालूम है कि सिपाही के कुर्ते का कलर मालूम है। मदीना शहर मस्जिद नबवी से मिला हुआ सहरा का घर, वहां आग और लकड़ियां लाके दरवाजा चला दिया गया, तारीख में कातिल का नाम ओझल। कुछ समझ बात आ रही है? ये क्या हुआ? ये इतने डिटेल्स करबला के आ गए, घोड़े का नाम, घोड़े की नस्लों को जानते हैं आप, किसने किसको कत्ल किया, किसने इमाम हुसैन की उंगली काटी और किसने लाश पर घोड़े दौड़ाए और किसने पानी बंद किया और बिजदिल बने सलीम कौन था, और वो पूरी तारीख आपके सामने पूरे डिटेल्स के साथ आ गई। रसूलुल्लाह के वफात के तकरीबन 50 बरस का वाकया, उसके डिटेल्स आपको मिल गए। हुजूर की वफात के विदीन मंथ महीने के अंदर इतना बड़ा वाकया कि वो दरवाजा जल गया बीबी जहरा का, और उसके बाद जनाब जहरा के जिस्म पर जदोकोप किया गया और वो तलवार के वो जो पुश्त का हिस्सा होता है कब्जा शमशीर, उससे उन पर वार किया गया। कुछ जालिमीन ने कोड़े मारे और यहाँ तक के जनाब मोहसिन की शहादत वाकई हुई। इतना बड़ा वाकया घर जलने का हुआ और इतना बड़ा वाकया जो वही सबब शहादत सिद्दीक ताहिरा फातिमा जहरा बना। कातिल का नाम ओझल है तारीख में, इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे उलमा ने बड़ी खिदमतें की है और भाइयों ही की किताब से उन कातिलीन के नाम भी जमा किए हैं, मगर अलल एलान हम नहीं पढ़ सकते उन कातिलीन को, इसलिए उनको रजी अल्लाह के संदूक में बिठा के पेश किया गया है। जारा के कातिलों पे लानत। अच्छा, अब ये तो आलम वहां के। अब आइए, ऐन हालत सजदा में एक वाकया हुआ कि अली के सर पर जरबत मार दी गई, बदनसीबी से मारने वाला भाग ना पाया, वो पकड़ लिया गया। उसका स्टेटमेंट तारीख में रिकॉर्ड हो गया कि वो उसका नाम था अब्दुल रहमान इब्ने मुलजिम, और वो तूने क्यों अली के सर पर जरबत मारी, तो उसने कहा वो कुत्तामा नाम की एक औरत थी और जिससे वो इश्क में मुलविस हो गया था और उसने महर में अली का सर मांगा था तो उसने सर काट लिया, अली के सर पर जरबत लगा दी। यानी इतना बड़ा कत्ले अली का पूरा नेटवर्क एक कुतामा इब्ने मुलजिम के इश्क की दास्तान बना के तारीख में छुपा दिया गया। असली अली का कातिल कौन था, तलवार कहां से सप्लाई हुआ, तलवार को जहर में कहां बुझाया गया, किस टेबल पर मीटिंग हुई कत्ले अली की, अब्दुल रहमान इब्ने मुलजिम को 2 लाख दीनार किसने दिया, तारीख में उसका नाम ओझल है। इतना बड़ा वाकया कत्ले हसन का हुआ कि जिगर के 72 टुकड़े गिरे। बहुत सारे उलमा ने तो कत्ले हसन को इनकार ही किया है, शायद आपको हैरत हुई सुन के, बहुत से लोग इमाम हसन की शहादत नहीं मानते, वो कहते हैं कि नहीं वो तो ऐसे ही घर में कुछ हो गया था तो बीमार पड़ गए थे तो शहीद नहीं हुए थे, और कुछ लोगों ने माना भी है तो क्या कह के माना है कि हाँ ज्यादा नाम की एक औरत थी जो इमाम हसन की बीवी थी और उससे वो उसने जहर दे दिया था, और उसने भी जो जहर दिया होगा, हमारा जुमला रहेगा ना जाने दीजिएगा नौजवान भाइयों, उसने भी जो जहर दिया होगा तो इसलिए दिया होगा कि इमाम हसन बीवियों को कसरत से तलाक दिया करते थे तो उसने तलाक से बचने के लिए जहर दे दिया। सुभान अल्लाह, यानी तलाक से बचने के लिए बेवा होना उसने एक्सेप्ट कर लिया। असली हसन का कातिल कौन है,
जादा को यजीद से शादी की लालच किसने दी थी? जादा के लिए पूरे नेटवर्क को किसने तैयार किया था? हीरे जो इमाम हसन को दिए गए, अलमास पिलाया गया, वो पीसा कहां गया था? जहर तैयार कहां हुआ? किसी को नहीं मालूम। क्या हुआ? कहले हसन का असली कातिल खताए इज्तिहाद की कश्ती में बिठा दिया गया। उसके बरक्स 61 में इतना बड़ा वाकया हुआ, उसके डिटेल्स अवामुन नास को मालूम है। छोटे बड़े बूढ़े जवान, शिया सुन्नी हनफी देवबंदी बरेली, मुसलमानों के 73 फिरके, उनसे पूछिए हुसैन का कातिल कौन? बेहतर है यजीद कहेंगे। क्यों कत्ल किया? ओ बयात मांग रहा था। क्या हुआ? अरे इतना इन शॉर्ट तो सबको डिटेल्स मालूम है, और वो तो आप वो ऐसे बेचारे ईसाई और यहूदी और हिंदूज, उनसे पूछिए, वो सब करबला आपको बता देंगे। आखिर ये बात क्या है कि करबला इतने डिटेल से आपके पास भी है, जमाने में भी है, तारीख में भी है, मुसलमानों में भी है और फिरकों में भी है, और बड़े बड़े वाकयात तारीख में ओझल क्यों हो गए? करबला इतने डिटेल से क्यों है आपके पास? आपका एक जवाब आएगा, मुझे मालूम है वो जवाब, मैं टाइम बचाऊं और वो जवाब आपका जो आने वाला है वो मैं खुद ही दे दूं। जवाब ये आएगा, मौलाना ये मोजजा है, करबला मोजजा है, ठीक है मोजजा है, ये तो अकीदत पे मैंने ही मान लिया, आपने भी तस्लीम कर लिया, लेकिन पढ़े लिखे लोग मेरे सामने बैठे हैं, ये जमाना रीजनिंग और दलील का जमाना है। देखिए मोजजा तो होता है, लेकिन मोजजे के वसाइल होते हैं, जब तक वसाइल नहीं हो कोई मोजजा मोजजा नहीं है। मैं नहीं समझा पाया आपको, मगर बगैर समझाए दम भी नहीं लूंगा। हर मोजजे के पीछे उसका एक बैकग्राउंड है कि कोई वसीले मोजजा हो। लोहा का मोम बना देना एक मोजजा है, मगर कोई शख्स हो जो लोहे को मुट्ठी में दबाए। अब ये जो दाऊद की मुट्ठी है ना, ये वसाइले मोजजा है। चांद का दो टुकड़े होना ये मोजजा है, मगर कोई जात हो जो उंगली उठा के इशारा करे, ये इशारा एक जात का वसाइल है, ये मोजजा है। सूरज का पलटना ये मोजजा है, मगर वसाइल मोजजा ये है कि कोई जात हो जो खड़े होकर सूरज को यूं करे। आप समझ गए? तो मोजजा, हर मोजजा अपने पीछे कोई ना कोई वसाइल रखता है। तो करबला पूरी दुनिया में आम है, अगर ये मोजजा है तो इसके वसाइल क्या है मेरे दोस्तों? ये करबला जो पूरे जमाने में आम है, ये है मोजजा, इसके वसायल है हुसैन की हिकमत अमली। एक सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद और आले। देखिए आपका जहन बोझल न पड़ जाए, दो बातें पहले जरा आपका मूड फ्रेश करने के लिए कर दूं, फिर आ जाऊं, इसलिए फिर जरा मैं अमीख गहरी गुफ्तगू में जाऊंगा, इसलिए कि करबला में इतनी ताकतों के बाद और इतनी शजाअतों के बाद हुसैन का ये आलम के मजलूमियत से कत्ल हो गए, ये हुसैन की हिकमत थी। इसलिए कभी कभी कत्ल हो के भी मकसद को बचाया जाता है, कभी कभी खून बहा के, कभी कभी गर्दनें काटी जाएंगी तो फिर मरहब को भी नहीं छोड़ा जाएगा, चाहे कितना बड़ा भी ताकतवर हो। अम्र इब्न अब्दवत जिसके मुकाबले में कोई ना आए, वहां हमारी फतह उसकी गर्दन काटने में, और यहां हमारी फतह गर्दन कटाने में, यही हिकमत है। वरना इमाम हुसैन के पास ताकत की कोई कमी नहीं थी, और उसके लिए आपको वो नाम याद होंगे, मौला अब्बास खुद एक वो ताकत की अलामत है कि बहुत सारे लोगों के औसान खता हो जाते थे अब्बास के नाम सुन के, जिसके लिए वो नैयर ने एक बंद कहे हैं। मैं एक बंद सुना के आपका मूड फ्रेश करूंगा और मैं वापस आऊंगा हिकमत अमली तक, कि इमाम हुसैन की जबानी वो शेर कह रहा है, यानी इसको उर्दू की जबान में कहते हैं कि बज़बान ममदू, कि अपने बाजू पे भरोसा था ये बोले सरवर, क्या बिगाड़ेगा हमारा ये यजीदी लश्कर, मेरा अब्बास अगर देखे बदल कर तेवर, तीर थर्राए पसीने में नहाए खंजर। अपने बाजू पे भरोसा था ये बोले सरवर, क्या बिगाड़ेगा हमारा ये यजीदी लश्कर, मेरा अब्बास अगर देखे बदल कर तेवर, तीर थर्राए पसीने में नहाए खंजर, एक ही फूल बहारों के लिए काफी है, मेरा अब्बास हजारों के लिए काफी है। सहरा में, तप्त
सहरा में ये पुरवाई कहां से आई, भूख और प्यास में अंगड़ाई कहां से आई, गैरे मासूम में मौलाई कहां से आई, इनके हिस्से में वफा आई। मेरे भाई बहन इंशाल्लाह आपकी रूह ईमानी वर्ज करेगी कि तब तक सहरा में ये पुरवाई कहां से आई, भूख और प्यास में अंगड़ाई कहां से आई, गैरे मासूम में मौलाई कहां से आई, इनके हिस्से में वफा आई कहां से आई, फनता इनको हुए गालिब में कुल गालिब से, ये वफा पाए हैं विरसे में अबू तालिब से। नारे तो ताकत की तो अलामत ये थी, लेकिन अब उस ताकतों का यूज और जो इस्तेमाल इमाम हुसैन ने किया है, अब वो उनकी जरा हिकमत देखिए, ये करबला इतने डिटेल से आप तक पहुंचा कैसे, इसके जो सोर्सेस, इसके जो जरिए हैं वो कुछ हैं जो आपको बता रहा हूं। इसके दो सरकारी रिकॉर्ड हैं, एक दरबारे यजीद में कातिलीन और जालिमीन ने जो अपने स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराए, वो एक सरकारी रिकॉर्ड दफ्तर यजीद में है करबला के डिटेल्स, और एक सरकारी रिकॉर्ड अमीर मुख्तार जब कूफे के हाकिम हो गए तो वहां जब कातिलीन पकड़ पकड़ के लाए गए तो वो स्टेटमेंट वहां भी हुआ है कि हमने ये किया और हमने ये किया और हमने ये किया, उसके बाद सजा मिली, वहां इनाम मिला यहां सजा मिली, रिकॉर्ड यहां भी है रिकॉर्ड यहां भी है। उसके बाद जो डिटेल्स आए करबला के, वो जनाब उम्मे सलेमा, जनाब अब्दुल्ला इब्ने जाफर, जनाब मोहम्मद हनफिया, जनाब हजरत उम्मुल बनीन, ये सब वो शख्सियतें हैं जो करबला में तो नहीं थी मगर इन्होंने अहले बैत से मुशाहिदे करके जमाने को बताया। ये एक तरीका। एक है अब्दुल्ला इब्ने सनान, इसने 28 रजब को जो इमाम हुसैन चले हैं उसके डिटेल्स हमको दे दी। इमाम हुसैन जब मंजिलें तय करते हुए गए तो चार मंजिल की खबर एक शख्सियत है अब्दुल्ला इब्ने हुर्र जौजी, उसने पूरे डिटेल्स दे दिए कि इमाम हुसैन के चार मंजिलों तक की खबर मैं जानता हूं। उसके बाद के जो डिटेल्स आए हैं वो ये है उकबा इब्ने सौमान, ये एक राइटर है और ये उकबा इब्ने सौमान को आपने पहचाना होगा, और मैं आपको बता दूं ये हजरत रबाब मादर अली असगर, ये उनका गुलाम था उकबा इब्ने सौमान, और ये वो शख्स है जो इमाम हुसैन के साथ साथ था। दफने हजरत अली असगर के फौरन बाद इमाम हुसैन ने उकबा इब्ने सौमान को जनाब रबाब से कहा कि इसको आजाद कर दे, और कहा तो मदीना चला जाए। जनाब रबाब ने कहा मैंने तो इसको कब के आजाद कर दिया मगर ये दरवाजा छोड़ के जाता नहीं है, तो उसने कहा नहीं मौला हम जाएंगे नहीं। उकबा ने कहा मैं जाऊंगा नहीं, मैं सर कटाऊंगा आप पर जान कुर्बान दूंगा। हुसैन ने कहा नहीं मैं सगाए इस्तगासा बयान करने वाला हूं, चला जा। वो जाने पर तैयार नहीं, हुसैन ने बहुत जल्दी जबरदस्ती उसको भेजा। किसी की समझ में नहीं आया कि जिस वक्त हलमीन की सदा बुलंद कर रहे हैं कोई नासिरो मददगार आना चाहिए है, और ये एक जवान था उसको हुसैन जबरदस्ती हटा रहे हैं। किसी की समझ में ये हिकमत अमली नहीं आई थी, लेकिन एक मौके पर जब उसने मदीने में फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड कराया तो आज आलिम अहले सुन्नत की तारीख तारीख तबरी में 40 पेज में मक्तल उकबा इब्ने सौमान के नाम से पूरा डिटेल्स आ गया, और एक अलग से भी हमारे उलमा ने उसका ट्रांसलेशन करके लिखा है वो मक्तल उकबा इब्ने सौमान के नाम से, जिसमें पूरे डिटेल्स है और उसने पूरी तफसील बताई है कि मैं एक लम्हे तक के लिए इमाम हुसैन से गाफिल नहीं था, और उसने पूरा एक स्टेटमेंट पूरी तफसील बता दी करबला में ये हुआ और ये हुआ। और उसके हवाले से अब तारीख जरा तारीख तबरी से आगे बढ़ी। एक कामिल इब्ने असीर नाम की एक शख्सियत है, बहुत बड़े आलिम है, और वो उन्होंने एक तारीख लिखी है तारीख कामिल के नाम से, उन्होंने इस हवाले को और आगे बढ़ाया। सलावत पढ़ दे मोहम्मद। अच्छा इसके डिटेल सुनिए, इमाम हुसैन की हिकमत है, आप हजरात इस तारीख बयान में बोर तो नहीं हो रहे। देखिए अगर कोई मसलन बहुत से लोग कहते हैं कि आपकी तकरीर में मजा नहीं आया, तो अब मजे के लिए तो जाहिर सी बात है कोई ये चीज बर्गर तो है नहीं कि हम उसमें मजा पैदा करें, लेकिन ये कि अगर मजे की बात भी अगर चाहिएगा तो वो सब मेरे पास मैटर है, जहां पर कहिएगा वहां पर हम मजा शुरू कर देंगे। लेकिन हम खाली मजे ही ले गए
اور نسلوں کو تاریخ معلوم نہ ہو. یہاں محفل گیا گیا معلوم ہوا کہ تقی کی جگہ نقی اور نقی کی جگہ تقی پڑھا جائے. اور میں یہاں اس لیے جان کے پڑھ رہا ہوں کہ مجھے تاریخ پڑھنے کا کوئی بہت زیادہ یہاں وہ شوق نہیں تھا, مگر یہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھ کر میرے اندر ایک جذبہ پیدا ہوا. اب کیوں پیدا ہوا کہ اچھا وہ بچے روتے ہیں یا شور مچاتے ہیں یا اٹھ کے آتے ہیں تو میں کبھی اس پر کمنٹ نہیں کرتا بلکہ میں خوش ہوتا ہوں. ٹھیک ہے, کچھ بزرگ اٹھ کے اس کو چپ کرا, اس لیے کہ یہاں جو پورے امریکہ میں گھوم رہا ہوں برسوں سے تو یہ میں نے عجب آفت دیکھی ہے. ان کے یہاں پہ ویڈیو گیم پکڑا کے دوسرے کمرے میں رکھ دیا, آپ نے خود بیٹھ کے عبادت مجلس سن رہے. آپ نسلوں کو تباہ کر کے خود اگر کشتی نجات پہ بیٹھنا چاہتے ہیں بیٹھیے, بچوں کو ساتھ لے کے آئیے. ٹھیک ہے, انگریزی کی مجلسیں ہوں گی, ہوا کریں, ہوتی ہیں, ہوں گی, ہونی چاہیے, میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کرتا, مگر انگریزی سے آپ وہ ثقافت نہیں ٹرانسفر کر سکتے نسل, میسج کنوے کر سکتے ہیں. اس لیے کہ انگریزی زبان آپ کے حالات کو تو بتا سکتی ہے مگر آپ کی جو تہذیب ہے اس کو نہیں ڈھال سکتی. یہ اسی زبان میں ایک اثر ہے. بہرحال وہ کیوں ہے, کیا ہے, اس لیے کہ کبھی کبھی دیکھیے بچوں سے یہاں, اور ایک جملہ میں بتا دوں کہ اگر برا نہ مانیے تو یہ جو بچوں کو آپ ویڈیو گیم دیتے ہیں نا, ذرا سمجھائیے آپ کہ بیٹا یہ ویڈیو گیم سے آئی سائٹ بھی خراب ہوتا ہے اور یہ کھیل ایسا ہے کہ جس میں آدمی ٹائم کو نہیں پکڑ پاتا. اب وہ لگا تو اب ذرا اٹھے, اب ذرا اٹھے, اب ذرا اٹھے, اب ذرا اٹھے, اور نتیجہ یہ ہو جاتا ہے تجزیہ اوقات. اور تجزیہ اوقات اسلام میں حرام ہے, مولانا بیٹھے ہیں یہ مسئلہ بیان کرنے کی اہلیت نہیں رکھتا, مگر یہ تجزیہ اوقات جو ہے اسلام میں حرام ہے. تو یہ انڈورس گیم جس میں ایک دوسری بات یہ کہ آج کل جو گیم میں آ گیا ہے, اٹھایا اٹھایا پٹک پٹک دیا, لو لو مارو مارو کل کر دیا. تو جب بچپنے ہی سے یہ کیلنگ سکھائیں گے تو میں ذرا آپ, اچھا رسول اللہ نے کیا کہا کہ آپ بچوں کی تربیت دیں, ہے نا, بچوں کی تربیت کریں, مگر ایک حدیث مجھ سے سن لیجیے, رسول اللہ نے کہا تم بچوں سے سیکھو, تو اگر آپ بچوں کو دوسرے کمرے میں رکھ دیں گے تو سیکھیں گے کیا؟ سیکھنا چاہیں گے آپ ذرا بچوں سے؟ کوئی ہے اس میں مجلس میں جو بچوں سے سیکھنا چاہے تو میں سکھا دوں؟ ذرا تھوڑی زحمت ہوگی, آگے آگے چلے آئیے ذرا سا, تھوڑا سا حسنین بھائی کو رہنے دیجیے چائے کے قریب, وہ کسی مسئلے سے ہے وہاں پر. ایک ذرا اونچی آواز میں اور صلوات پڑھ دیجیے. اللہ کا کرم ہے کہ آپ حضرات میں حاضر ہو گئے, ورنہ آج شب داری کی وجہ سے مجھے وہ ذرا سا دل چھوٹا تھا کہ بھائی پتہ نہیں کم مومنین آئے, مگر خدا بندے عالم آپ حضرات کی آمد کو بحضور امام زمانہ شرف قبولیت و عزت سے نوازے. رسول اللہ نے فرمایا چار باتیں بچوں سے سیکھو, دو منٹ دیجئے تو میں اس کو پڑھ دوں. اس لیے کہ دیکھیے بچے جو ہیں نا ہمارے یہاں, یہ ہم بہت فرار اختیار کرتے ہیں, اس لیے کہ ہمارا توجہ تو ہمارے دین کی طرف نہیں ہے. ایک گلاس پھوٹ جائے تو بچوں کو ڈانٹتے ہیں, حالانکہ آپ تو 99 سینٹ پورا اسٹور کھلا ہوا ہے, تو 99 سینٹ کا گلاس ٹوٹ گیا تو بچوں کو ڈانٹا جا رہا ہے. ابا ایک گلدستہ لائے تھے نیو یارک سے, اگر وہ گر گیا تو ہنگامہ ہو رہا ہے. کاش گھر کی عورتیں اور مرد بچوں کو یہ بھی سمجھاتے کہ گلاس سے زیادہ اہمیتیں یہ ہیں کہ نمازیں جا رہی ہیں, نمازیں قضا ہو گئی اس کے لیے ہم. بہرحال چار باتیں بچوں سے سیکھو, یہ بچوں کے درمیان رہیں گے تو بزرگ حضرات کہیں گھبرا نہ جائیں کہ یہ لوگوں کو کہا جاتا تھا کہ بچوں کو تربیت دو, یہ مولانا کہہ رہے ہیں بچوں سے سیکھو. میں صحیح کہہ رہا ہوں, سرکار دو عالم کی حدیث ہے میری نہیں. چار باتیں بچوں سے سیکھو, کیا سیکھو؟ مانگنا بچوں سے سیکھو, معاف کرنا بچوں سے سیکھو, خاک ساری بچوں سے سیکھو, دنیا سے دل کم لگانا بچوں سے سیکھو. بہت سے لوگ سمجھ گئے, بہت سے لوگ نہیں سمجھے تو ایک منٹ دیجیے تو ڈیلنگ کر دیجیے. مانگنا بچوں سے سیکھو, ہے نا. ہم نے دعا کی, پروردگار بہت دن سے جاب نہیں ہے, یا اللہ یہاں دے دے, یا اللہ یہاں یہاں وہاں کوششیں کر رہے ہیں, وہ نوکری لگ کے نہیں دے رہی ہے, وہ جاب ہائر فائر کا زمانہ چل رہا ہے, ابھی اکنامی خراب ہے, اب یہاں سے وہاں وہاں سے وہاں پریشانیاں, اور اس کے اب دعا قبول نہیں ہو رہی ہے. یا اللہ یہ ہوگا تو یہاں مجلسے کرائیں گے, وہاں حاضری, وہاں نیاز, وہاں نظر, اور وہاں پروردگار آپ نوکری ہو جائے, نوکری ہو جائے.
उसके बाद मान लिया ठान के एक मन्नत की परवरदिगार $1,00,000 दूंगा। तंग आ गया अपनी बेरोजगारी से, चलिए साहब हो गया, मैंने दुआ ही कबूल नहीं हो रही, घबरा गया, कहले अल्लाह तो सुनता ही नहीं, आज आप क्यों नहीं गए मजलिस में, कहले छोड़ो जान छान दो क्या होगा, सात जुमा तो गए। कभी कभी आदमी घबरा जाता है मांग के, इसलिए कि मगर दोस्तों उससे मांगना ना छोड़ो, इसलिए मौला ने बड़ा अच्छा फलसफा बताया है कि जब हमारी दुआ कबूल होती है तो मैं खुश होता हूँ, जब कबूल नहीं होती हूँ तो बहुत ज्यादा खुश होता हूँ। लीजिए फलसफा ही बदल गया, किसी ने कहा याली कबूल होती है तो खुश होना तो समझ में आया, कबूल नहीं हुई तो ज्यादा खुश होना, मतलब क्या, कहले कबूल हो गई मैं समझ गया कि मेरी मर्जी है, और कबूल नहीं हुई तो अल्लाह की मर्जी है इसलिए ज्यादा। तो आप अल्लाह की मर्जी पर चले, अल्लाह को मर्जी, अल्लाह की मर्जी को अपने मर्जी में न ढाले। चार बातें बच्चों से सीखो, फरमाते हैं हुजूर मांगना बच्चों से सीखो। अब जरा देखिए अपनी दुआओं की तरकीब, कहा मांगना बच्चों से सीखो। अब बच्चों ने क्या मांगा, कहले हमें कंप्यूटर चाहिए, उन्होंने कहा अच्छा ठीक है इस महीने में पांचवी तारीख को सातवीं को दिलवा देंगे, उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, आप तो भूल गए पांचवीं सातवीं आ गई, कहले कंप्यूटर, उन्होंने कहा हाँ साहब वो तो ऐसा हो गया था मॉर्गेज जरा हाई हो गई और वो वहां चला गया और फेशियल भी कराने गया था तो वहां वाले का भी पैसा देना था और कुछ ऐसा था आइंदा महीने, उसने कहा नहीं आपने कहा था सात तारीख को आप दिलवाइए, कर्ज लीजिए, क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कीजिए, कुछ कीजिए, आप दिलवाइए। अब हंगामा मचा रहा है, घर में रो रहा है, चीख रहा है, चिल्ला रहा है, माँ समझा रही है, बहन समझा रही है, फूफी समझा रही है, पापा दुलार कर रहा है, मगर वो पूरी दुनिया हाथ पे उठाया हुआ है, यहाँ तक के बाप ने कहा चलो इससे बचना यही है कि कोई ना कोई सूरत करके, कोई ना कोई इंतजाम करके ला के दे दिया। यानी अब रसूल फरमाते हैं मांगना बच्चों से सीखो, जो चीज चाहता है उसके लिए इतनी कोशिशें लगा देता है कि अपने बड़े को एक दिन राजी कर ही लेता है। अल्लाह तुम्हारा सबसे बड़ा है, इतना गिर गिराओ कि मशीयत की रहमत छलक जाए। सलावत भेज दे मोहम्मद और आले सरकार, बात पूछ रही है। ये बातें जरा मैं समझा रहा हूँ बच्चों, बच्चों कह के सबको समझा रहा हूँ, ये है मांगना बच्चों से सीखो। जब तक पानी लेते चैन नहीं लेते, लेके रहेंगे। आप अगर अल्लाह से मांग रहे हैं वही कैफियत पैदा कीजिए। इतना रोता है बच्चा, कभी दुआओं में रो के देखिए मशीयत कैसे है, मचलती है। फरमाते हैं माफ करना बच्चों से सीखो। अब इसकी मिसाल यहाँ जो नेबरहुड है उनके बारे में मैं नहीं देख जा सकता, मगर हम देसी मिसाल यहाँ पर देंगे। उधर से दो बच्चे, इधर से दो बच्चे, और मोहल्ले में खेल रहे हैं, और खेलते खेलते उठापटक हो गए। उसने कहा मेरा बॉल उसने लिया था, उसने मेरा बॉल लिया था, उसने निकाल के एक दिया, उसने दिया, अब उधर से ये दोनों अब रो आए, यहाँ पर कोमर बन गया, रोते हुए आए, घबरा रहे। इधर से उनकी माँ निकली, उधर से उनके बाप निकले, और शोर हुआ कि तेरे बेटे ने मारा, कहा तेरे बेटे ने मारा। अब हंगामा तरके ताल्लुकात तक बात जा रही है, ये दोनों लड़ रहे हैं। थोड़ी देर के बाद वो उठा फिरा के खेल रहे हैं साथ, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। ये तरके ताल्लुकात तक पेरेंट्स आ गए, और वो थोड़ी देर के बाद कहते हैं माफ करना बच्चों से सीखो। ये कीना परवर नहीं होते, दिल में लेके ठान के नहीं बैठ जाते कि हुआ तो अब देख लेंगे। कीना दिल में पालना ये मोमिन की अलामत नहीं है, दरगुजर करके भुला देना ये मोमिन की अलामत है। फरमाया माफ करना, उफू करना, दरगुजर करना बच्चों से सीखो। फरमाया खाकसारी, मिट्टी में बैठना बच्चों से सीखो, है ना। माँ बाप ने बेहतरीन लिबास दिलवाया, आज मैले करके ना ना हुआ है, यहाँ भी मिट्टी लग गई, वहां भी गंदा, और ये पहन लीजिए, फिर आ गए। वो जहां बैठा बैठ गए मिट्टी पर। अब कह फरमाते हैं मिट्टी पर बैठना बच्चों से सीखो। मिन्हा खलकनाकुम वफीहा नुईदकुम, इसी मिट्टी से बनाए गए हो, इसी मिट्टी में, ये परवाह नहीं। चौथी बातें क्या फरमाया, दुनिया से दिल लगाना, यानी मकान बना के तोड़ना बच्चों से सीखो। देखा आपने, वो मिट्टी का घरौंदा बना रहे हैं, और इधर से लाए, और वो दफ्ती लाए, और इधर से घेरा, उधर से, और मेहनत करके पसीने पसीने होके बच्चे उन्होंने एक मकान तैयार किया। उधर से उनकी माँ ने कहा बेटा खाना तैयार है, चले आओ। 2 लाख मारा पाओ, तोड़ दिया, चले आए। इतनी मेहनत से जो बना रहा था सेकंडों में तोड़ ले गया। रसूल फरमाते हैं मकान बना के तोड़ना बच्चों से सीखो, मतलब समझे आप, मतलब ये बताया कि बच्चे जिसको मेहनत से बना रहे थे जब बड़े ने बुलाया तो तोड़ के चला गया। तुम यहां दुनिया में मकान तो बनाओ मगर दिल न लगा लो, यही नहीं रहना है। जब वो बुलाए तो यूं मुड़ के ना देखो, चले जाओ, ये है मकसद। सलावत पढ़ दे हे नबी,
چلیے کہیں ایسا نہ ہو کہ مولانا کہنے کے مولانا آج خالی پوری مجلسی اصلاح میں نکال لے گئے. اصلاح نہیں ہے, یہ درد دل تھا اس لیے میں نے بیان کیا, اس لیے یہ بھی ضروری ہے. تو میں آپ حضرات کی خدمت میں کیا کہہ رہا تھا کہ امام حسین کے پاس طاقت تھی, مگر طاقت کا استعمال جو حکمت عملی حسین کی تھی اس کے ڈیٹیلز کیسے آئے وہ سورس میں آپ کو سمجھا رہا تھا. میں بھولا نہیں ہوں, یہیں پہ میں نے شروع کیا تھا. عقبہ ابن صومعہ, اس نے پورے ڈیٹیلز ہم کو دیے کہ ایک مقام ہے قادسیہ, وہاں حسین ابن نمیر نام کی ایک شخصیت ہے, وہاں 4000 کا لشکر لے کر عبید اللہ ابن زیاد کو نے بٹھا دیا حسین ابن نمیر کو, اس لیے کہ وہ آج بھی کوفہ کے باہر ہے, وہ کہ آپ انٹری نہیں کر سکتے جب تک قادسیہ نہ جائیں. کہا حسین کو گرفتار کر کے لیا, حسین کو یہ خبر لگ گئی, امام حسین نے اپنے راستے کی سمت ڈائریکشن بدل دی, وہ کسی تیسرے راستے پر چلے گئے. اب ادھر سے ان کو خبر لگی کہ حسین تو ادھر آ ہی نہیں رہے, تو انہوں نے اس 4000 میں 1000 کو کہا تم یہیں پر رکو, اور ایک ایک ہزار کا لشکر 3 بٹالین میں بانٹ کے ایک ایک آفسر بنایا, 3 ڈائریکشن میں بھیج دیا, کہا ڈھونڈو حسین کہاں ہے. انہی میں 1000 کا افسر بنا تھا حر بن یزید ریاحی, جس سے امام حسین سے, اور تب تک حسین منزل زبالہ ہوتے ہوئے, ایک مقام ہے منزل سراف, اور وہاں ایک چھوٹی سی پہاڑی ہے جس کو کہتے ہیں زو حشم, وہاں امام حسین نے کیمپ کیا تھا, وہاں حر سے ملاقات ہو گئی. اب اس میں ٹائم نہیں لوں گا, اس لیے کہ حر سے جو ملاقات ہوئی اور جو باتیں ہوئی وہ سب آپ مجلسوں میں سنتے رہتے ہیں. امام حسین نے کہا کہ تو کہتا تو میں نہیں رکتا, چلنے لگے. اس کے بعد غازریہ کی منزل آئی, نینوا کی منزل آئی, اور بابل کو پار کیا, اور حسین کربلا سے بالکل قریب ہو گئے. اب اس کے بعد ابن زیاد کا خط آیا حر کے پاس کہ تو حسین کو ایسی جگہ روک جہاں گھاس اور پانی نہ ہو. گھاس نہ ہو مطلب جانور کمزور ہو جائے, پانی نہ ہو مطلب جوان کمزور ہو جائے, بات سمجھ گیا. تو اس نے کہا آپ یہی رک جائیے, امام نے کہا نہیں ہم رکتے نہیں, چلتے رہے. جیسے ہی چلے ایک مقام جسے کربلا کہتے ہیں, وہاں حسین کی سواری کے گھوڑے نے چلنا بند کر دیا. اب وہ تاریخ آپ کے پیش نظر ہے, حسین رک گئے اور وہاں خیمے انہوں نے نصب کر لیے. 4 محرم کو حجاج بن الابہر نام کی ایک شخصیت ہے, وہ 6000 کا افسر بنا کر بھیجا گیا کوفہ سے, اور اس نے کہا کہ خیمے ہٹا دیا جائے. اس وقت تصادم ہوتے ہوتے بچ گیا, حضرت عباس نے خط کھینچ دیا. اب وہ سب تفصیل آپ کو معلوم ہے, مگر امام حسین نے حضرت عباس کو بھی روک لیا اور معاملے کو وہیں پر روک لیا اور جھگڑا نہیں ہونے دیا, تصادم نہیں ہونے دیا. دیکھیے 2 محرم کو حسین کربلا آئے ہیں, اس سے پہلے ایک ہفتہ پہلے حر سے مقابلہ ہوا, حر کا لشکر 1000 کا, حسین کے پاس 72 یا 200 جو بھی ہیں, سب تر و تازہ, سیر و سیراب, پانی کھانا سب, کمزور کوئی نہیں ابھی. 1000 کا پیاسا لشکر اگر ٹوٹ پڑتے حسین تو ٹھیک ہے, 1000 کی تعداد بڑی تھی, مگر اس وقت کامیاب کون ہوتا, آخر کیا کہتی ہے. مگر حسین نے تصادم نہیں ہونے دیا. 2 محرم کو حسین جب کربلا آئے اور اس کے بعد حجاج بن الابہر آیا, تو حضرت عباس آ گئے سامنے, امام حسین نے اس وقت بھی تصادم نہیں ہونے دیا. اب وہ جو 3000 کا لشکر وہاں قادسیہ میں تھا اس کو بھی کربلا بھیج دیا گیا. اس کے بعد محمد ابن اشعث کو 4000 کا افسر بنا کے بھیجا گیا, بجدل بن سلیم کو 3000 کا افسر بنا کے بھیجا گیا, عمر بن سعد کو 5000 کے لشکر کا سردار بنا کے بھیجا گیا, عمر ابن حجاج زبیدی یہ جس نے فرات پر پہرے لگائے تھے 7000 کے لشکر کا افسر بنا کے بھیجا گیا. اب میں کہاں تک ملونوں کے نام لوں, 5000 2000 1000 7000 کی ایک ٹولیاں ہیں جو چلی آ رہی ہیں کربلا. اس کے بعد ایک مقام ہے نخیلا, وہاں کوفے میں, وہاں وہ ایک میدان ہے, وہاں اس نے جبری بھرتی شروع کر دی. کس نے؟ ابن زیاد نے. کہا ہر گھر سے جوان آئے اور لشکر میں شامل ہو, کربلا جائیں. اس وقت کوفے کی آبادی کم سے کم 5 لاکھ, زیادہ سے زیادہ 9 لاکھ. سن 17 ہجری میں دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق نے وہ کوفے کو آباد کرایا تھا 17 ہجری میں, اور تب سے لے کے یہ 61 ہجری تک کربلا کی 5 لاکھ کی کم سے کم آبادی اور زیادہ سے زیادہ 9 لاکھ. اب آپ اندازہ لگائیں کہ 5 ہی لاکھ مان لیجئے, تو اگر ہر گھر سے ایک ایک آدمی بھی گیا ہوگا تو کربلا میں قاتلوں کی تعداد کتنی ہوگی. اچھا اب ادھر امام حسین کی حکمت عملی کیا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا ہے کہ دیکھو اب ہمارے قتل کا قریب وقت آ رہا ہے, تم چلے جاؤ. ادھر لشکر پہ لشکر بڑھایا جا رہا ہے, ادھر حسین اپنی قوت گھٹا رہے ہیں. اس کے علاوہ حسین نے کہا کہ ایسا کرو کہ ہم چراغ بجا لیتے ہیں تاکہ جو آنکھیں ملنے سے کچھ غیرت آتی ہے وہ بھی ختم ہو جائے. یہ سب امام حسین کی حکمت دیکھ رہے ہیں.
मौला क्यों? आइए पहले इब्न ज़ियाद से पूछते हैं कि इब्न ज़ियाद ये पहली लड़ाई तो नहीं है अरब में, और फिर अली के यानी हुसैन के बाप अली से भी लड़ाई हो चुकी सिफीन और जमल, उसमें भी ये रेशियो नहीं है, जबकि मालिक अश्तर की तलवार का जमाना लोहा मान चुका था और अली जैसा शजा उसके मुकाबले में यह तादाद नहीं है जो 72 के मुकाबले में लाया जा रहा है। ये क्या मामला क्या है? मुमकिन है इब्न ज़ियाद का जवाब आए कि इमाम हुसैन रसूल के नवासे हैं और देहात से और दूर से और एतराज़ से कहीं मुसलमान बागी होकर हुसैन की मदद को ना आ जाए तो हम प्रिकॉशनरी ये इंतजाम कर रहे थे। ठीक, उसका जवाब से आप मुत्तफिक हो या ना हो, उसका जवाब तो आ गया। अब आइए अपने मौला के पास, जुमले सुनिएगा मेरे भाई। मौला, आप क्यों ताकत को बढ़ने दे रहे हैं? चौथी मुहर्रम को लड़ाई हो जाती तो आपके लश्कर वाले पर पानी तो बंद नहीं था, अभी आपके जवान मजबूत हैं। अच्छा, सातवीं मुहर्रम को झड़प हुई, इमाम हुसैन ने उस दिन भी रोक लिया। अच्छा, अब आप आठवीं मुहर्रम को, एक मीटिंग हुई है इमाम हुसैन से और उमर साद से, तो मीटिंग के हालात बाद में बताऊंगा। मैं पूछ रहा हूं कि मौला, आप आज लश्कर में ताकत ज्यादा है, कल जब प्यास बढ़ेगी तो इनकी कुव्वत मुदाफियत कम हो जाएगी। अच्छा, एक बात पढ़े लिखे आप हजरात हैं, इस लश्कर में औरतें भी हैं बच्चे भी हैं, और बच्चे और औरतें जवानों की कमजोरी तो बनते हैं, कुव्वत नहीं बनते। आप दुनियावी नुक्ते नजर से मेरी बात समझ रहे हैं? 50 मसलहतें सामने आ जाती हैं, तो मौला आज हमला हो जाने दीजिए, उसे ने जंग नहीं होने दिया। साथी मुहर्रम को जब कंप्लीट पहरा लगा दिया अमर इब्ने हज्जाज ज़ुबैदी ने, तो इमाम हुसैन ने उस वक्त भी तसादुम नहीं होने दिया और ये कह के रोक दिया कि हम मार के ईमान और कुफर को पानी का तसादुम नहीं बनाने देंगे। ठीक, अब आठवीं मुहर्रम को एक मीटिंग हुई है, तारीख तबरी और तारीख कामिल दोनों के हवाले सुन ले आप, कि इमाम हुसैन उधर से आए, इधर से उमर बिन साद आया, और मीटिंग क्या हुई कि उमर साद मुस्कुराता हुआ पलटा, कहा अपने खैमे में। तो एक शख्स है बहुत नामी गिरामी शख्सियत, जिसने एक सरदार मुहाजिर इब्ने औस उसका नाम है, उसने आके पूछा कि उमर साद खुश क्यों है? तो उसने कहा कि भाई इमाम हुसैन से अब लड़ाई नहीं होगी, इसलिए कि मैं इमाम हुसैन से गया था बात करने, तो उन्होंने तीन इतनी माकूल वजह बता दी कि अब लड़ाई नहीं होगी, लिहाजा तुम लोग घबराओ मत, अब ये लड़ाई हुए बगैर हम लोग को चलना पड़ेगा, यानी हम लोगों का हाथ नवासे रसूल के कत्ल से रंगीन नहीं होगा। जुमले सुनिए, बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट पर लाना चाह रहा हूं आपको। अच्छा, क्या कहा हुसैन ने? तीन माकूल बातें। कहने देखो ना, इमाम हुसैन गए, अब ये तारीख कामिल, कामिल इब्न असीर लिख रहा है कि इमाम हुसैन ने तीन माकूल बातें क्या कही। पहली बात तो इमाम हुसैन ने यह कही कि उमर साद देख, तसादुम अच्छी चीज नहीं है, तू ऐसा करके मुझे वापिस मदीने जाने। सुनिए ना मेरे सरकार, में तारीखी तजजिया आप हजरात की खिदमत में पेश करना चाह रहा हूं, ताकि आपके कान में बात पड़ी रहे तो वक्त पर बहुत जरूरत पर काम आ जाए। फरमाया इमाम हुसैन ने उमर साद मुझे वापस मदीना जाने दे। अच्छा, अगर तू मदीना जाने पर राजी नहीं है तो तू जहां कह अपने मुल्क के खराब से खराब, जिसको काला पानी हमारे एक जबान में कहते हैं, खराब से खराब, घटिया से घटिया, जो जगह तू च्वाइस कर मैं वहां चला जाता हूं, तलवार मत चला। अच्छा, और अगर यह भी दो सूरत नहीं है तो तीसरी सूरत यह है कि तेरे हाकिम की ममलिकत की सरहद मैं छोड़ दूं और मैं तीसरी तरफ चला जाऊं, जिस पर पूरे हिंदुस्तानी फख्र करते हैं कि इमाम हुसैन ने आखिरी वक्त का हिंदुस्तान आने की, यह वही मौका था आठवीं मुहर्रम तकरीबन वक्त चाश्त मीटिंग हुई थी जो उसमें कहा कि मैं हिंदुस्तान चला जाता हूं और तेरी सरहद ममलिकत छोड़ दूं। तो अब वो कहता है उमर साद के अब क्या वजह है कि इमाम हुसैन से लड़ाई, उसे जल्दी जल्दी खत लिखा इब्न ज़ियाद को, और उसका जवाब आया नवी मुहर्रम को असर के वक्त शिम्र बिन ज़िल जौशन के हाथ। जवाब क्या आया उस खत का मतन सुनिए, उमर साद उबैदुल्ला इब्न ज़ियाद, ये खत के मतन गौर से सुनिएगा। उमर बिन साद को उबैदुल्ला इब्न ज़ियाद हाकिम कूफा लिखता है, उमर साद मैंने सुना है कि तू इमाम हुसैन से सुलह की बातें कर रहा है, सुन मैंने तुझे सुलह के लिए नहीं भेजा, हुसैन से बैत के लिए भेजा है, तू बैत ले, सुलह की बात मत कर। अब ये खत के मतन मैंने जोर दे के क्यों सुनाया आपको, आपका ज़हन गया? हुसैन की हिकमत देखिए, पूरी जालिम की जबानी अपने मासूमों के किरदार की सफाई कर दी,
अब भी ना समझे आप, उमर साद मैंने तुझे हुसैन से सुलह के लिए नहीं बयत के लिए भेजा। इस खत के जुमले ने तारीख की एक बहुत बड़ी गलत फहमी को दूर कर दिया कि सुलह अलग है बयत अलग है। तारीख में सब जानते हैं बयत अलग चीज है, सुलह अलग चीज है। अब इसने वो सफाई कर दी कि जमाना सुलह हसन को माविया की बयत ना समझे, सुलह अलग है। आगे का जुमला, तू हुसैन से बयत ले या सर काट, और अगर तुझे ये तरद्दुद है कत्ले हुसैन करने से तो तू अपना चार शिमर को दे दे जो तेरे सामने खड़ा है, और तू वापस आके कूफे रिपोर्ट कर। उसने देखा कि अब सरदारी चली जाएगी तो वो मुड़ा और मुड़ के कहता है भाइयों हथियार से लैस हो जाओ, हुसैन पर अभी हमला करेंगे। तो एक सरदार, अब वो हुर थे, क्यों उमर साहब कोई सुलह का की सूरत हाल सुलह की नहीं निकली, तो उमर साहब जवाब देता है हुर को कि सुलह की सूरत तो थी मगर क्या करूं तेरा अमीर नहीं मानता। वो भी स्टेटमेंट तारीख कामिल में है मेरे सरकार, जरा तवज्जो दीजिएगा। क्या करूं तेरा अमीर इब्ने ज़ियाद नहीं मानता, वो कहता है कि हुसैन से बयत लो और अब लड़ाई होगी, इसलिए अब ये जुमला गौर से सुनिएगा, और इसलिए कि मैं खूब जानता हूं कि हुसैन बायत नहीं कर सकते, इसलिए कि उनके सीने में अली का दिल है। अरे आप अब भी ना समझे, क्या कहा उमर साद ने, हुसैन बायत नहीं कर सकते इसलिए कि उनके पहलू में उनके बाप अली का दिल है। अब इस जुमले ने भी तारीख की गलत फहमी को दूर किया कि जिस अली का दिल हुसैन के दिल में हो जब वो बायत नहीं कर सकता तो फिर अली ने किसी चोर चक्के की बायत नहीं की। नारे बात समझे, अच्छा चलिए साहब अब वो लड़ाई हो जाती। इधर इमाम हुसैन ने दो आदमी को भेजा, कहा रात भर के लिए जंग रोको। मौला मा आपकी हिकमत समझ में नहीं आ रही है, रात की तारीकी में खुनकी है, चांदनी है, इस वक्त ठंडी हवाएं कुछ तो ही सही चल रही है, आपको बर्ताव शहीद होना है, तो खुनकी में जब सूरज चमक रहा हो तो प्यास और भड़केगी ना, तो मौला ये आपके बच्चे कलाव प्यासे हो जाएंगे, यार बच्चों की सदाएं आ जाता इनका दिल तोड़ देगी। इमाम हुसैन ने कहा, जवाब दिया मौला ने, जुमले सुनिएगा, कहा अपनी प्यास आ रही है अपने पास रखो कि प्यास और भूख से हमारे जाबाजों के हौसले टूट जाएंगे। मैं खूब जानता हूं अपने चाहने वालों को, जैसे जैसे प्यास भड़केगी वैसे वैसे इनके वलवले ईमानी में इजाफा होता चला जाएगा। फिर मौला आप ताकत क्यों बढ़ा रहे हैं, कब मुड़ के देख, मैं ताकत नहीं बढ़ा रहा हूं, क्या तूने नहीं देखा अम्मा जहरा का कातिल तारीख में छुपा लिया गया, बाबा अली का कातिल तारीख में उसके नाम ओझल कर दिए गए, भैया हसन का कातिल तारीख में उसके नाम को छुपा लिए। मैं नहीं चाहता कि हमारा सबबे कत्ल और हमारे कातिल का नाम हर घर घर पहुंचे, इसीलिए हुसैन ने कहा आने दो लश्कर। जब तकरीबन 9 लाख का मजमा करबला में जमा हो गया, अब सुबह आशूर हुसैन कुर्बानी देने को तैयार हो गए, समझे। हुसैन ने कहा जब ये 9 लाख का मजमा घर लौटेगा तो लोग पूछेंगे कहां गए थे, कहा करबला गए थे, किस लिए गए थे, कहा कत्ल करने, किसको, कहा हुसैन को, क्यों कत्ल करने, कहा यजीद बयत मांग रहा था, हुसैन ने इनकार कर दिया। इस तरह हुसैन ने हर घर घर अपने कातिल का नाम, अपने कातिल के बाप का नाम, अपना सबब कत्ल पहुंचा के बताया, ये मैंने 9 लाख दुश्मन जमा नहीं किए हैं, ये 9 लाख आईनी गवाह पूरे जमाने में फैला रहा हूं कि अब जमाना करबला के कातिल को छिपा नहीं सकता। सलावत भेज दीजिए मोहम्मद और आले मोहम्मद, तलवार की लड़ाई तारीख मेहनत करके भी अब इस पर पर्दा नहीं डाल सकती। और आप जरा देखिए ना कितनी कोशिशें चल रही है कि यजीद को बुरा ना कहिए। आज ठीक है हम बुरा नहीं कहते तो आप रजी अल्लाह कहने लगिए ना, आप मान लीजिए खलीफा कहते वो भी हम नहीं मानेंगे। अच्छा क्या कह ले, अल्लाह माफ कर देगा। कभी एक जगह मैं पढ़ रहा था, वो हिंदुस्तान की बात है, वहां वो जो कुछ कहां कहां फिल्में बनाई गई है ना रसूलुल्लाह के खिलाफ, वो एजिटेशन हिंदुस्तान में भी और पाकिस्तान में भी हंगामा मचा हुआ है। तो मैंने कहा यह मुसलमान के हंगामा मचाने, तौहीन रिसालत हो रही है, फिल्में बन रही हैं, तो सवाल यह अल्लाह माफ कर देगा।
नहीं समझा? आपको एजिटेशन के लिए किसने कहा कि सड़कें जाम कर दी आप? कहले उसने रसूलुल्लाह की तौहीन की है तो किया, अल्लाह माफ कर देगा, अल्लाह पर छोड़िए। कहले कैसी बातें, हमारे नबी की तौहीन हुई हम कैसे छोड़ दे? हम कहा ये नबी के नवासे का कत्ल कर ले तो अल्लाह माफ कर देगा, नबी के खिलाफ कोई फिल्म बना दे तो आप सड़क पर उतर जाए, और जब हम जुलूस लेके आए तो बिदत का फतवा लेके आइए, सलावत भेज दीजिए मोहम्मद और आले मोहम्मद। मेरे दोस्तों, बात आईने की तरह आपके सामने आई, एहतजाज आप भी करते हैं, मगर जब अपनी मतलब अपना अपने मतलब की बात आती है, हम तो मजलूम के याद में सड़क पे आते हैं, मजलूम की याद बनाते हैं, और चार जगह लोग बैठे वो भी आपको गवारा नहीं है, तो आप हमारे जुलूस पर हमले करते हैं। अच्छा, और वो भी मर्दाना वार नहीं करते, मर्द तब जानते जब सामने आ जाते और कहते तुम जंजीर का मातम करोगे तो हम ये करेंगे, तो तुमको बताया जाता कि जवाब कैसे मिलेगा, इसलिए कि ये भागने वाली कौम नहीं है, इसलिए कि जो अली को मानेगा वो भागेगा नहीं, और तुमने आजमा लिया है, मुहर्रम में ब्लास्ट किया, चेहलू में डबल मजमा हुआ। भाई सब तारीख आपके सामने है, लेकिन तुम पीछे आते हो, छुप के आते हो, दाढ़ियां नकाब में हमला कर रही है। जब जलालत यहां तक आ गई, सिर्फ किस लिए? इसलिए कि असली कातिल का नाम तारीख में इस आजादारी के सबब आ रहा है, हजरत यूसुफ। बस आखिरी जुमला और इस हिकमत पर गुफ्तगू तमाम। हजरत यूसुफ कुएं में गिराए गए, सब आपके सामने है। उन्होंने भाइयों को माफ किया और फिर सामने जगह दे दी, जो सामने कुर्सी लगी हुई होती थी उस पर अजीज मिस्र जब बन गए हजरत यूसुफ, ये भी एक तारीख है, तो सब लोग बैठते थे तो जनाब यूसुफ ऐसे बैठे जैसे हम बैठे हैं मसलन, और आप जैसे हैं वैसे पूरा मजमा बैठा है, और जनाब यूसुफ अपने दरबार के लोगों को एड्रेस करते थे। उनके भाई एकदम आगे की कुर्सी पर बैठे होते थे, उनके भाई यूसुफ को देख के ऐसे सर झुका लेते थे। तो एक दिन जनाब यूसुफ ने कहा कि भाइयों, या तो तुम दरबार में आना छोड़ दो, वरना तुम जो आगे फ्रंट चेयर पर बैठकर हमारे तरफ सर उठा के जो नीचे कर लेते हो, तो मजमे में ये तौहीन सी लगती है, क्यों नहीं तुम हमसे आंखें मिलाते हो और हमारी तरफ देखते हो? ये बात भी खराब है भाई, आप मैं आपसे मुखातिब हूं, तकरीर कर रहा हूं, आप उधर देखें या नीचे कर ले सर, तो मुझे बड़ा अफसोस होगा, किस्मत में फंस गया है ना भाई। जनाब यूसुफ भी घबरा गए और आके भाइयों को समझाया कि ऐसा ना बैठा करो। तो भाइयों ने कहा, भाई हम ऐसा नहीं है कि हम तुम्हारे चेहरे पर नहीं देखना चाहते, और कौन बदनसीब होगा जो तू जैसे हसीन को ना देखे, तो कहा फिर नीचे से गर्दन क्यों कर लेते हो? कहा भाई जो तू बैठता है ना, तेरे बिल्कुल मसनद के पीछे दीवार पर एक पेंटिंग बनी हुई है, तू उसको देख, उस पर चादर डलवा दे, कल से मैं तेरी तरफ देखूंगा, समझा? नहीं समझे? वो जो जनाब यूसुफ बैठते थे ना, जैसे यहाँ शेर की तस्वीर बनी हुई है उसको कुछ लिखा हुआ, वैसे हजरत यूसुफ के मसनद के पीछे एक पेंटिंग बनी थी, किसी आर्टिस्ट ने बनाई थी, उसमें एक कुआं था और कुएं में एक रस्सी का टुकड़ा डाल दिया और एक पेंटिंग बना दी। अब यूसुफ के भाई जब यूसुफ को देखते थे तो उस पेंटिंग पर नजर पड़ती थी, कुएं और रस्सी पर, और जब कुएं रस्सी पर पड़ती थी तो शर्म आती थी कि हम ही ने डाला था, तो आप कहते थे भाई जरा इसको हटवा दे फिर मैं तेरी तरफ देखूंगा। अब उसके बाद भी मुझे मर्जिस का नुक्ता लगाना पड़ेगा, मजलूम का जिक्र इसलिए गवारा नहीं है कि जब जब या हुसैन कहेंगे हमारे बाप दादा की कलाई खुल जाती है, लिहाजा हमें ये गवारा नहीं है, सलावत भेज दे मोहम्मद और आले मोहम्मद। मजलूमों की याद से जालिमों को ठीक है, और मैं खुद भी अलल एलान कोई वो ऐसी वैसी और या कुछ मनहूसों के नाम लेकर पढ़ने वाला जाकिर नहीं हूं, मैं बरसों से आपके आता हूं और मिंबर पे वजू करके आता हूं, तो क्यों मैं उल्टे सीधे नाम लेकर अपने वजू को गारत करूं? यूं भी नहीं। और ये तकरीर उकरीर से कोई ऐसा नहीं है कि हम तकरीर तो अगर नस्लों को ना बताएं तो कौन बताए, है ना? और ये इसके असर से कोई हंगामा नहीं होता, वरना जहरा के घर पर आग लकड़ियां लेने वाले ने हमारी तकरीर नहीं सुनी, हुसैन के जिस पर जिसने घोड़े दौड़ाए थे, किस खतीब की तकरीर का असर था जो ये मोड़ा जाता है आपको कि वो जज्बाती तकरीर की वजह से लोग भड़क रहे हैं?
तो इमाम हुसैन का जो खैमा जिसने जलाया उस किस खतीब की तकरीर के सुनने का रिएक्शन था। मेरे दोस्तों आप तारीख समझिए, ये दुश्मनी बड़ी ही कदीमी दुश्मनी है। ये विलादत हजरत इस्माइल से दुश्मनी शुरू हुई है जो अब तक चल रही है, ताज़हूर हजरत हुज्जत। वरना आप एक आदमी से, इंसाफ परवर मुनसिफ मिजाज आदमी से पूछिए कि कत्ले हुसैन का। अभी हमारे हिंदुस्तान का एक वाकया कि एक नौहा वो नदीम सरवर के बच्चे ने पढ़ा है। वो नौहा मुमकिन है आप लोगों ने जरूर सुना होगा, बड़ा अच्छा नौहा है। और वो प्यारे नबी की प्यारी नवासी कैदी बनकर शाम चली है, एक मिसरा दो तीन साल पहले की बात है, ये याद है आपको। वो छोटे छोटे बच्चे, दो बच्चे, उन्होंने पढ़ा था। हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में एक मकाम है, वहाँ ये मुहर्रम के बाद मजलिस तो खत्म हो जाती लेकिन ये बच्चों के अंजुमन फिर चलती है। अब वो छोटे से बांस के खबच्ची में आलम बांध लिया, या हुसैन नौ है और मिसरे या अली, और फिर वो तबरुके बांटते वो चलती है। तो अब उसमें वो मुस्लिम भी, हिंदू भी, शिया भी, सुन्नी भी, वहाबी भी, हरिजन भी, इसलिए कि वो बच्चे हैं, फितरत इस्लाम पर हैं, उन पर कोई कानून नहीं। या हुसैन या हुसैन या, अब उसमें जो ये नौहा बच्चों ने पढ़ा था तो बच्चे पढ़ने लगे प्यारे नबी की प्यारी नवासी। और उन बच्चों के दरमियान एक 7-8 साल का बच्चा था, थोड़ा शऊर रखता था, वो था अखंड किस्म के वहाबी का बेटा। जब उसने सुना प्यारे नबी की प्यारी नवासी तो उसने कहा प्यारे नबी। अच्छा, उर्दू की किताब जो लाहौर से छपती है आज तक छप रही है, उर्दू की पहली, उर्दू की दूसरी और तीसरी और चौथी, उसमें आप देखिएगा रसूल के नाम की जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और प्यारे नबी ज्यादा मिलेगा, ये जुमला उसमें प्यारे नबी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो किताब है। और वो हिंदुस्तान पाकिस्तान पूरी दुनिया में पढ़ी जा रही है वो किताबें। अब प्यारे नबी वो किताब में बच्चे पढ़े थे, अब उन्होंने कहा प्यारे नबी की प्यारी नवासी कैदी बनकर शाम चली है। तो वो शाम को, रात को अपने घर आया और अपने बाप से कह रहा है, बाबा ये प्यारे नबी की प्यारी नवासी को कैदी किसने किया था। बाप समझ गया, कहने जाना लो तुमको इससे क्या मतलब, कह नहीं हमको बताइए क्यों। कहने नहीं आखिर ये प्यारे नबी तो हमारे नबी है। कहां का ये जो नौहे बच्चे पढ़ते हैं प्यारे नबी की प्यारी नवासी कैदी बनकर शाम चली है, ये कैदी किसने बनाया था। उनका बेटा ये तुम्हारे जानने की बातें नहीं, कर तुम बताना पड़ेगा। अब फिर मुसीबत आ गई। उन्होंने कहा नहीं नहीं बेटा वो तुम्हारे समझने की बात नहीं है, वो ऐसा हुआ था। कहने हुआ क्यों था, तो कहने तुम जान के क्या करोगे किसने कैदी बनाया था। बाबा हम उनका कुछ नहीं कर सकते, कम से कम उनको बुरा भला तो कह सकते हैं। अजीजों जरा समझे आप मैं कितनी बड़ी बात कह गया। अब समझिए ये आजादारी अगर अकेले अकेले की जाए तो ताजियत है, बाहर निकल के किया जाए तो मुजरिमों के हाथ में हथकड़ी है। सलावत भेज दें मोहम्मद और आले मोहम्मद। प्यारे नबी की प्यारी नवासी कैदी बनकर शाम चली है, कहले हम कम से कम बुरा भला तो कहेंगे। ये बुरा भला ही को तो इस्लामी जबान में लानत कहते हैं। इसलिए कि बच्चों के जहन में जब ये बातें जाएंगी तो नस्लें हमारी फिर पलट के असली इस्लाम तक आ जाएंगी। लिहाजा वरना करबला के लूटे हुए काफिले का वाकया, छोटी बच्ची की मुसीबतों का वाकया, बिस्तर छीने जाने का वाकया, खैमे जलने का वाकया, अब ये सब जो वाकया बयान होता है मजलिस में दिल कांप जाता है, दिल कांपता है तो आंसू गिरते हैं। अब जो आंसू गिरते हैं तो यही ताजियत है। इसलिए कि इस आंसू के हमारे कंसेप्ट है कि शहजादी आती है और आंसू को जमीन पर नहीं गिरने देती। क्यों रोते क्यों है, आंसू क्यों गिरता है, इसलिए कि कुरान में इनकी मोहब्बत वाजिब करार दी गई। तो जब इनसे मोहब्बत हम करते हैं तो इनकी तकलीफ सुन के हमको तकलीफ होती है ना। आप जरा देखिए ये याम वो बताया गया था कि जनाब सकीना के उनवान से है। एक जुमला मैं जनाब सकीना के हवाले से पढ़ दूं और इसी बयान को आप मसायब समझ लीजिए। और वो मसायब ये कि करबला के मैदान में एक जालिम है जिसका नाम है खूली बिन यजीद असबई। ये मलून कूफे का रहने वाला था और इसने बड़े जुल्म किए हैं करबला के मैदान में। ये गिरफ्तार होकर दरबार मुख्तार में लाया गया। मुख्तार ने बयान लिया कि तूने करबला में कौन कौन सा जुल्म किया। सुनेंगे
इसने अपने जुल्म गिनाए। मुख्तार सबसे पूछते थे कि तूने क्या जुल्म किया, और एक जुमला और पूछते थे कि किसी जुल्म पर तेरा दिल भी पसीजा। फूली बिन यजीद असबही कहता है कि मुख्तार मैंने यूं तो करबला में बड़े जुल्म किए, मगर एक जुल्म ऐसा मुझे याद आता है कि मेरा दिल भी रोने लगा। मैं बड़ा पत्थर दिल का इंसान हूं, मगर मुझे भी बड़ा गिरिया आया, मुझे भी बड़ा अफसोस हुआ। तो मुख्तार ने कहा, अच्छा बता कि वो मंजर कौन सा था कि जिस पर तुझे अफसोस आया। अब हजरात मसायब को किस अंदाज से असर लेंगे आप, ये आपकी जिम्मेदारी है। मगर मैंने तो पहले ये कह दिया कि ये वो दफ्तर मुसीबत पढ़ने जा रहा हूँ कि जिस पर खूली जैसा जालिम रोया था। खुद उसका बयान है कि मुख्तार मैंने जुल्म तो बहुत किए। ये मुख्तार लोहे की एक चादर को नेजा मार के जो तोड़ देता था वो 1000 का अफसर बनाया जाता था, और मैं लोहे की 3 चादरों को एक साथ तोड़ देता था, लिहाजा मुझे 3000 का अफसर बनाया था। मैं नेजा फेंक के मारने में बड़ी महारत रखता हूँ। और ये मुख्तार जब हुसैन जुलजना पर दाईं और बाईं झूम रहे थे और घोड़े से नहीं गिर रहे थे, तो उमर साद ने मुझी को कहा था कि हुसैन को घोड़े से गिरा, और मैंने अपना नेजा हुसैन के दिल की तरफ इशारा करके जो निशाना करके जो मारा, तो ठीक मेरा नेजा हुसैन के दिल पर लगा, जिससे फातिमा का लाल जुलजना से जमीन पर आया। खूली कहता है, मुख्तार नेजाए तवील पर हुसैन का सर मैं ही ने संभाला था, इसलिए हुसैन का सर कोई उठा नहीं पा रहा था, मैंने बड़े जुल्म किए। अच्छा अब मुख्तार पूछते हैं कि ये बता कि वो जुल्म कौन सा है कि जिस पर तेरा दिल पसीजा। अब वो जुमले सुनिए हजरात। कहता है खूली, हाँ एक जुल्म ऐसा है कि जिस पर मेरा दिल पसीज गया, मुझे भी रोना आ गया। हजरात वो जुल्म सुने। कहता है खूली कि जब हुसैन के सर तन में जुदाई हो गई, कोतेलल हुसैन बे करबला ज़ोबहल हुसैन बे करबला की सदा गूंज चुकी फजा में, तो एकाएक हुसैन के खेमों में आग लगा दी गई और हर तरफ से मालो असबाब लूट लो के नारे बुलंद थे। ए मुख्तार मैं भी घोड़े पर सवार होके खैमागाह की तरफ बढ़ा कि मैं भी कुछ मालो असबाब लूट लूं। खूली कहता है कि मुख्तार मैं अपना घोड़ा महमेज करके खैमागाह की तरफ जा ही रहा था कि रास्ते में उस अंधेरी रात में शामे गरीबा के एक छोटी सी बच्ची को मैंने देख लिया जिसके कुर्ते में आग लगी थी, और उस आग की रोशनी में बच्ची के कान में जो सोने की बाली हिल रही थी, मैंने उस चिंगारी में उसकी चमक देख ली। मेरी नीयत खराब हो गई कि क्यों ना मैं उस बाली को उतार लूं और अपनी बेटी के लिए तोहफा ले जाऊं। ए मुख्तार मैंने अपना घोड़ा खैमागाह से मोड़ लिया उस बच्ची के पीछे, और जब मैं बच्ची के करीब आया तो मैंने अपने कान से सुना बच्ची कह रही थी, दादा नजब से आओ, खैमे जला दिए गए, बाबा ज़िबह कर दिया गया। आपकी आवाजें बुलंद हो गई, मुसीबत सुनिए जिस पर खूली को भी रोना आ गया था। खूली कहता है मुख्तार मैं धीरे धीरे बच्ची के पीछे जा रहा था कि मैं चाहता तो बच्ची की बालियां झटके देके मैं छीन सकता था, मगर मैंने बच्ची को तड़पाने की नीयत से दौड़ती हुई बच्ची के पुश्त में अपना तवील नेजा निकाला और उस नेजे की नोक से बच्ची के पुश्त पर मारा। सकीना मुंह के बल जमीन पर गिरी। अब जो झटके देके मैंने बालियां उतारी, बच्ची की कान का लौ कट गया। नन्हे नन्हे हाथ से कटे हुए कान को पकड़ा बच्ची ने, और जो मुड़ के मेरी तरफ देखा तो बच्ची के देखने के अंदाज ने मेरा दिल पानी कर दिया। बच्ची ने फिर रुख को करबला से दरियाए फरात की तरफ मोड़ा। ए चचा अब्बास अम्मू आओ, तेरे बाद सकीना सताई जा रही है। ए अम्मू गोद से नहीं उतारते थे, सकीना को जमीन पर नहीं बिठाते थे। ए अम्मू वही सकीना कोई ताजियाने मार रहा है, कोई बालियां उतार रहा है, कोई तमाचे मार रहा है। सकीना वसयालमुन लजीना वलमु अय्यमन कलबियन कलबुन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन रज़म बक़ज़ायही व तस्लीमन लिया। इलाही तेरी अजमत व जलालत का वास्ता है, जो हम में परेशान है उनकी परेशानी को दूर फरमा। हालात हाजरा में हम सब की जान माल इज्जत और आबरू की हिफाजत फरमा। परवरदिगार हुसैन के आज़ादारों पर जहाँ जहाँ भी जुल्म हो रहा है उन ज़ालिमीन को नीस्त व नाबूद कर दे। हुसैन के आज़ादारों की खुसूसी हिफाजत फरमा। परवरदिगार तुझे अब्बास के कटे हुए बाजुओं का वास्ता है, उन बाजुओं में ताकत खुसूसी अता फरमा जिनसे हुसैन का मातम किया जाता है।
परवरदगार तुझे अब्बास, तुझे अली अकबर के जख्मी कलेजे का वास्ता है, उन सीनों में ताकत अता फरमा जिन पर हुसैन का मातम किया जाता है। बार इलाहा तुझे रबाब की उजड़ी हुई गोद का वास्ता है, उन गोदियों को आबाद रख जिसमें हुसैन के मातमदार पल रहे। मेरे महबूब तुझे राहिब को सात औलाद देने वाले तशना लबे करवला हुसैन का वास्ता, उन घरों को चरागे औलाद से मनव्वर फरमा दे जो महरूम बा औलाद है। अरे मेरे अल्लाह जब तक जिंदा रख मोहब्बत अहले बैत के साथ, दुनिया से उठा तो मोहब्बत अहले बैत के साथ, वारिस करबला मुंतकी में खून हुसैन हजरत वली असर इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील अता फरमा, हम सब को इमाम के आवान व अंसार शुमार कर। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम। मातम हुसैन।